तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Oppo F25 Pro 5G फ़ोन के आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं, इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होगा तो इसको ऑन कर देना है, उसके बाद आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। ऐसे और कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग बताऊँगा जिसको करने के बाद आपका Oppo F25 Pro 5G का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपको कहाँ पर मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप अपन Oppo F25 Pro 5G फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको आना पड़ेगा फ़ोन की सेटिंग में। सबसे पहले साउंड एंड वाइब्रेशन में आना है। यहाँ पर आने के बाद आपको मीडिया वॉल्यूम को फुल कर देना है, इससे भी आपका आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाता है। अब आपको ऊपर सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे एक सेटिंग का नाम सर्च करना है, मोनो ऑडियो सर्च करके आपको ओके कर देना है। उसके बाद आपको मोनो ऑडियो पर क्लिक कर देना है। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है मोनो ऑडियो, तो इस सेटिंग को आपको ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका Oppo F25 Pro 5G का फ़ोन का आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाएगा। तो इस सेटिंग को आपको डेफिनेटली कर देना है। इसको करने के बाद आपको बैक आना है। चलिए दूसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग यहाँ पे बताता हूँ। आपको एडिशनल सेटिंग में आना है, देन आपको डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यदि आपको डेवलपर ऑप्शन ने इनेबल करने आता है तो अबाउट डिवाइस में जाना है, वर्जन पर जाना है, वर्जन नंबर दिया होगा सबसे ऊपर, उस पर 7 बार क्लिक करेंगे तो डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। अब आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको एक सेटिंग दिखाई दे रहा होगा, इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है तो इस सेटिंग को ऑन कर देना। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका Oppo F25 Pro 5G का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। यह आपके फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है। तो यही आपको 3 इंपॉर्टेंट सेटिंग करना है। और दोस्तों यदि आप अपन Oppo F25 Pro 5G फ़ोन को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो आई कार्ड एंड स्क्रीन का वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। तो दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करेगा। चलिए मिलता है अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।